আজ বিনু দমিনতি করে, যমুনা পোলে নে কদম কাননে কিহেরে নো সখিয়া, যমুনা পোলে নে কদম কাননে কিহেরে নো সখিয়া, আমার শ্যাম বংশী ধারি মনি মঞ্চ পরি, শ্যাম বংশী ধারি মনি মঞ্চ পরি করে লীলা রসরা, করে লীলা রসরা। তো লীলা পুরুষোত্তম ভগবান শ্রীকৃষ্ণ এখানে ওই দুপুরের দিকে সকালের দিকে কি করতেন, বাছুর দিকে নিয়ে আসতেন, নিয়ে এসে ছেড়ে দিতেন, ছেড়ে দেওয়ার পরে ওনারা ফ্রি হয়ে যেতেন এবং সখাদের সঙ্গে এখানে বিভিন্ন ধরনের খেলা করতেন। প্রথম কেমন ধরনের খেলা, আমরা ছোটবেলায় গ্রামে এই ধরনের খেলা করতাম, এখন কিন্তু এগুলো নাই, কারণ গ্রামে তো আর মাঠ নেই, মাঠগুলো সব বড় বড় বিল্ডিং হয়ে যাচ্ছে আর সরকার সব দখল করে নিচ্ছে আর প্রমোটার ইয়ে হয়ে গেছে। তবু আমরা বৃন্দাবনে এসে তো কিছু কিছু দেখতে পাই, আবার যখন আমরা এই যে ক্ষতিবনের দিকে যাব বা বর্ষানের দিকে যে গেছিলাম, ওখানে কিছু কিছু জায়গা আছে, জমি আছে, ওপেন জায়গা, যেমন খেলন বনে গেছিলাম খেলন বন আর বিহার বন, ওখানেও গেলে মনে হবে ওই 5000 বছর আগেকার স্মৃতি এখনো ওখানে মানে বর্তমান রয়েছে। গাভীগুলোর জন্য 5000 বছর আগে কৃষ্ণ যেভাবে গাভীদেরকে ছেড়ে দিতেন, ওরা ঘুরে ঘুরে চড়ে বেড়াতো, হ্যাঁ সেখানেও যেন ঠিক তেমনি সে গাভীগুলো ঠিক সেইভাবে এখনো যেন চড়ে বেড়াচ্ছে, এখনো কীর্তনে গায় না, এখনো সেই লীলা করে ব্রজনায় কোনো কোনো ভাগ্যবানে দেখিবারে পায়। তো আমরা ভাগ্যবান ব্যক্তি যে গুরু বৈষ্ণব আনুগত্যে এই সব স্থানগুলো পরিদর্শন করতেছি। তো এখন কি কি তাদের খেলা করতো, যেমন একটা আকাশে পাখি উড়ে যাচ্ছে, তো পাখির ছায়াটা নিচে পড়েছে, এখন সখাদের মধ্যে কে আগে ওই পাখিকে পাখি মানে ছায়াটাকে ছুটে যাবে, ছায়াটাকে তো ছোঁয়া যাবে না, কিন্তু ওইখানে কে কতখানি দ্রুত গতিতে এগিয়ে যাবে। তারপরে কৃষ্ণ তো দূরে আছে, এখন কৃষ্ণকে কে আগে ছুঁতে পারে, এখান থেকে দৌড়ে দৌড়ে সকালে যাবে কৃষ্ণকে ছুঁতে, হয়তো কৃষ্ণ আবার তাদের নাগালের বাইরে চলে যাচ্ছে, আবার তারা দৌড়ে দৌড়ে ছুটছে কৃষ্ণকে ধরার জন্য, আবার এখানে হয়তো সাঁতার কাটছে, কে আগে এক প্রান্ত থেকে অন্য প্রান্তে সাঁতার কেটে যেতে পারে, কৃষ্ণ তো ডুব লাগিয়েছে, চারিদিকে সকালে মিলে খুঁজছে কোথায় কৃষ্ণ কোথায় কৃষ্ণ, কৃষ্ণকে আর খুঁজে পায় না, হঠাৎ যখন সব মানে কি নিঃশ্বাস নিতে পারছে না, জলে ডুবছে আর উঠছে, কোথাও কৃষ্ণকে খুঁজে পাচ্ছে না, হঠাৎ কৃষ্ণ সবার মাঝখান থেকে তুট করে লাফিয়ে উঠলো, বলে কৃষ্ণচন্দ্র ভগবান কি। তারপরে কি হতো, মানে ওই যে লুকোচুরি খেলা বলে, হ্যাঁ কৃষ্ণ হয়তো ঘুরতে ঘুরতে কোথাও এটা লুকিয়ে গেল, এবার সকালে বলে সকালা কানামাছি ভো ভো যারে পাবি তারে ছোপ, তাই না, চোখ মুখে হয়তো কৃষ্ণ চোখ বন্ধ করে বসে আছে, বন্ধ করে দিচ্ছে, এবার সকালে কোথায় লুকিয়ে গেল, এবারে চোখ খুলেছে, চোখ খুলে এবার খুঁজতে গেছে কোথায় কৃষ্ণ কোথায় কৃষ্ণ কোথায় কৃষ্ণ, কৃষ্ণকে এখানে খুঁজে পাওয়া যায়, বলে কৃষ্ণ যদি কৃপা করেন কোনো ভাগ্যবানে গুরু কৃষ্ণ রূপে হন শিখায় আপনে, কৃষ্ণ যদি কৃপা করেন তবে তাকে ধরা যাবে, আর কৃষ্ণ যদি কৃপা না করেন তাহলে কি করে ধরা যাবে, তাই না। তো কৃষ্ণ কৃপা করেন কাদের মধ্য দিয়ে, শুদ্ধ ভক্তদের মধ্য দিয়ে, তাই না। সেই জন্য মহারাজজি বললেন কি, যে যে যত বৈষ্ণবদের সেবা করতে পারবে, গুরু বৈষ্ণব আনুগত্য থেকে সেবা যত করবে ততই তার শীঘ্র কৃপা লাভ হবে, মানে সেবা বৃদ্ধিটাই হচ্ছে ভক্তি। সেবা কখন হবে, আমরা কোনো কিছু বিনিময়ে যে কাজ করি সেটা হচ্ছে কর্ম, কিন্তু উইদাউট এনি এক্সপেকটেশন, কোনো কিন্তু আশা ব্যক্তি রেখে যখন আমরা কিছু করব, তাই না, নিষ্কামভাবে, তখন সেটা হচ্ছে সেবা। আর গুরুবর্গদের প্রতি রাধাকৃষ্ণের প্রতি আমাদের সেবা করতে হবে, অনেকে কি করে পয়সা নিয়ে কাজ করে, বিভিন্ন প্রতিষ্ঠানে রয়েছে, হ্যাঁ পয়সা নিয়ে তারা কাজ করে, কিন্তু ওটা সেবা হয় না, সাধন ভজন হয় না। আমাদের দশবিধ নাম অপরাধের মধ্যে একটা আছে যে মানে হরিনাম বিক্রি করে পয়সা কামানো, আমার বাংলায় তো প্রচুর রয়েছে, যতগুলো হরিনামের দল আছে, পালা কীর্তনের দল আছে, সেইখানে বেশি ভিড় হবে, সারাদিন ধরে থেকে থাকবে, হ্যাঁ। আর আমাদের যখন আমরা যখন প্রোগ্রাম করতে যাবো তখন কি মাছি তাড়ানোর লোক থাকে না, তাহলে কি করছে, তারাও পয়সা দিয়ে কাজ করছে মানে তারাও অপরাধ করছে, আর তোমরা সেখানে শুনতে যাচ্ছ, হ্যাঁ তাদের সঙ্গে দৃশ্য, তোমাদের কি হচ্ছে যতটুকু সাধন ভজন করতে সেটাও কি হচ্ছে আস্তে আস্তে নষ্ট হয়ে যায়। এই জন্য দেখে শুনে কাজ করবে, মানে অসৎ সঙ্গ ত্যাগ এই বৈষ্ণব আচার, তাহলে বৈষ্ণবদের আচার কি হবে, অসৎসঙ্গ ত্যাগ করে ভজন অনুরাগী ব্যক্তিদের সঙ্গে থেকে সাধন ভজন করতে হবে, তুমি যেখানে থাকো না কেন, ভগবান কোথায় থাকে, যেখানে হরিনাম কীর্তনে সেখানে তিনি অবস্থান করেন,
বাজিতে থেকেই যদি তোমরা কীর্তন করতে পারো তো সেখানে যদি ভগবান থাকেন, তাই না? কীর্তনের মধ্য দিয়ে ভগবান হরি কোথায় আছে, হরি কথায় আছে, হরি কথার মধ্য দিয়ে হরিকে খুঁজে পাওয়া যাবে, তাই না? তো এইভাবে সখারা বিভিন্ন জনের খেলা করতো। এখন সখারা যখন খেলা করছে কৃষ্ণের সঙ্গে, তো সকলেই আনন্দ পাচ্ছে। এবার সখীরা চিন্তা করছে কৃষ্ণ তো ভালোই সখাদের সঙ্গে আনন্দ দিচ্ছে, তা আমরাও কেন খেলা করবো না কৃষ্ণের সঙ্গে? তো এইখানে কি করতেন, রাধারানী সখীদের নিয়ে এসে বিভিন্ন পুষ্প বাগিচা তৈরি করতেন, হ্যাঁ, নিজের হাতে বীজ বপন করে চারা গাছ তৈরি করতেন, তারপরে সেগুলোকে জল দিতেন, আর যেগুলো আগাছা আছে পরিষ্কার করে দিতেন, বিভিন্ন ধরনের মানে লতানো গাছ। তখনই রাধারানী তাদেরকে স্পর্শ করতেন বা পরিষ্কার করতে যেতেন, রাধারানীর স্পর্শে তাদের মধ্যে যেন রোমাঞ্চ, মানে শরীরের মধ্যে তাদের বিকার তৈরি হতো। এটা স্বাভাবিক, যেমন রাধারানী যখন কাউকে স্পর্শ করে কি না কি হয়, কৃষ্ণ নিজের রাধারানীকে দর্শন করেই বেহুশ হয়ে পড়ে, তা বাঁশি হাত থেকে খুলে যায়, মুকুট গিয়ে পড়ে যায়, স্পর্শ করলে তো কত পরিবর্তন হয়। তো এখন কি হচ্ছে, ওই লতা এমন সময় কৃষ্ণ সখাদের সঙ্গে খেলা করছিলেন, খেলা করতে করতে চিন্তা করছে রাধারানীটা এসেছে, সখীরা এসে, তো আমি একটু যাই, তাই না? তখন তিনি সখাদের সঙ্গ ছেড়ে এখানে যখন রাধারানী বাগান পরিচর্যা করছিলেন তখন সেখানে এসেছেন। আসতে দেখেই তখন রাধারানী দেখছেন কৃষ্ণ শ্যামসুন্দর আসছে, তখন লতাদের বললেন এ তোমরা কৃষ্ণকে স্বাগত জানাও। তখন লতাদের কি করলো, তাড়াতাড়ি মানে এসে, হ্যাঁ, মানে অপ্রাকৃত বস্তু কিভাবে হয়, লতাগুলো তো স্থির হয়ে আছে, কৃষ্ণ যখনই আসছে তখন তারা কি করছে, ওই তাদের পাতা দিয়ে কৃষ্ণের চরণগুলো ধৌত করে দিচ্ছে, কিভাবে, হ্যাঁ, তার ধুলুগুলো পরিষ্কার করে দিচ্ছে। আর কৃষ্ণ খুব খুশি হয়েছেন, খুশি হয়ে তাদের বর দিচ্ছেন যে লতা তোমরা সখী ভাব প্রাপ্ত করো, আর বৃক্ষদেব বললেন তোমরা কি সখ্য ভাব প্রাপ্ত করবে। অর্থাৎ ভগবান শ্রীকৃষ্ণ তাদেরকে আশীর্বাদ প্রদান করলেন। হ্যাঁ হ্যাঁ, তাহলে আপনাকে আমি ছেড়ে দিই। হ্যাঁ, তো এইবারে কি হচ্ছে, এখানে রাধা কৃষ্ণের মধ্যে বিভিন্ন ধরনের লীলা হয়েছিল, মধুপান লীলা মহারাজ বলবেন, তারপরে নৌকা বিলাস, জলক্রেড়ি, ঝুলন, তারপরে আরো, তাই না? তো এখানে যখন রাধা কৃষ্ণ মিলিত হতেন, বিহার করতেন, আমরাও একটা কীর্তন করি, হ্যাঁ, জয় জয় রাধা রমন হরি বোল, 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 হরি বোল হরি বোল, হরি বোল হরি বোল, হরি বোল হরি বোল, হরি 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 বোল, জয় জয় রাধা রমন হরি বোল, জয় জয় রাধা রমন হরি বোল। একবারে লাইন, নট নাগর নাবর ছিল রসিয়া, তেরো কানা হ্যায় মেরো মন বসিয়া, নট নাগর নাবর ছিল রসিয়া, তেরো কানা হ্যায় মেরো মন বসিয়া, অনাদি কুল খিলো জয় জয় রাধা রমন হরি বোল, জয় জয় কুল খিলো জয় জয় রাধা রমন হরি বোল, জয় জয় রাধা রমন হরি বোল, জয় জয় রাধা রমন হরি বোল। সো এই অপ্রাকৃত স্থানে আমরা এসেছি, এই স্থানকে আমরা প্রণাম করি। একদিন না একদিন এই স্থানের মাহাত্ম্য আমার হৃদয়ের মধ্যে স্বাভাবিক ও স্বতঃস্ফূর্ত ভাবে প্রকাশিত হোক। এখন মহারাজ জি হিন্দিতে বলবেন, গো প্রেমানন্দে হরি হরি বল। আজ নরসিংহ মহারাজ অঙ্গ্রেজি মে বলেন, হরে কৃষ্ণ হরি বল। হ্যাঁ, হম লোক অভি যা পর আয়ে হ্যাঁ, এ স্থান কা নাম কিল্লোল কুণ্ড বা কিল্লোল কুঞ্জ, क्या नाम है, किल्लोल कुंड वा किल्लोल कुंज। अभी गा रहे थे ना, करे कालिंदी कुंज किल्लोल, जय जय राधा रमण हरि बोल। जिस समय कृष्ण यहाँ पर आते हैं उसी समय श्री वृंदा देवी कृष्ण सेवा के लिए इतने सुंदर सुसज्जित करते हैं। अभी हम इन्हीं आंखों से जैसे लग रहा है जैसे उजड़ा हुआ है, क्या एक घर बना हुआ के ये पेड़ पौधा क्या है, पता नहीं ये बाबा लोग हमें कहाँ कहाँ घुमा रहे। कभी कभी हम सोचते हैं ना ये बाबा लोग हमें कहाँ कहाँ घुमा रहे, नहीं, ये भगवान की जो लीला है, कहते अद्यापि वो सही लीला करे कृष्ण राय, कोनो कोनो भाग्यवान
देखी वारे पाए, अभी भी भगवान की लीला हो रही है, लेकिन हमें क्यों दिख नहीं रहा है? कारण है ये माया हमारे आंखों के ऊपर में एक पर्दा लगा कर रखा, माया की पर्दा लगा कर रखा। लेकिन जब भजन करते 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 हमारा हृदय जब शुद्ध हो जाएगा, फिर हम क्या देखेंगे? भगवान की दिव्य लीलाओं को हम दर्शन करेंगे, उनके चिन्मय तो दर्शन करेंगे। इसलिए कवि कर्णपुर ने अपना दिव्य नेत्र में ये लीलाओं को दर्शन किया। वो वर्णन करते हैं, हमें पता है एक वृक्ष में एक तरह का फूल होता है, लेकिन वृंदा देवी एक वृक्ष में जूई, बेली, चमेली, केतकी, माधवी, मालती सब एक वृक्ष में एक साथ में। हमें पता है एक वृक्ष में एक ही तरह का फल हो सकता है, लेकिन वृंदा देवी एक पेड़ में आपेल, अंगूर, चीकू, केले, हाँ, अमरुद, बस एक पेड़ में सब सब तरह का, आपको सब तरह का यहाँ पर फल मिलेगा है। इसलिए देखो आपको पीछे एक पेड़ है, देखो उस तरफ में देखो, और जो पेड़ है ना वो मुक्ता पेड़ है, वो वृक्ष का नाम मुक्ता है, देखो मुक्ता पेड़ है। हमें क्या पता है? पता मुक्ता कहाँ पर होता है? समुद्र में। मुक्ता कहाँ होता है? समुद्र में। लेकिन यहाँ पर पेड़ में मुक्ता होता है, इसलिए कृष्ण ये वृक्ष को कृष्ण अपना हाथों में लगाया था। बोले क्यों लगाया था? इसमें दो कथा आती है। बोले एक समय कृष्ण जब द्वारका में गए, जब उनकी 16108 पटरानियों से शादी हो गई, कृष्ण एक दिन सत्यभामा को साथ में घर में बैठे हुए, सत्यभामा को साथ में। इतने में सत्यभामा एक दिन कृष्ण से प्रश्न की, बोले कृष्ण मैंने सुना जो मुक्ता आठ तरह का मुक्ता होता है, लेकिन जो मुक्ता है ये समुद्र में होता है, लेकिन हमने क्या सुना आप ब्रज में रहते समय आपने क्या पेड़ लगाया? हमने पेड़ लगाया मुक्ता की। इतना सुनते ही कृष्ण का आंखों से आंसुओं की झरी बहने लग गई, कृष्ण रोने लग गए। बोले क्यों? कारण है क्या? बोले कारण है जब कृष्ण ब्रज में रहते थे ना, बोले गोपियों का जो प्रेम, सखाओं का जो प्रेम, इनको सामने कहते ने के बापा बे वा के पार प्रेम नदिया की सदा उल्टी बहे धार। यहाँ पर कृष्ण प्रेम में बसीभूत होकर के गोपियों को नाच में, हाँ छाछ पर कृष्ण नाच नचे, इनके प्रेम को सोच सोच करके, राधा रानी की प्रेम, सखियों का प्रेम में कहाँ मैं परात पर तत्व होकर के, कहाँ गोपियों के प्रेम में मैं कितना महीने गोपियों के प्रेम में बसे हुआ था। कृष्ण रोने लग गए। जब रोने लग गए तब कृष्ण ने ये कथा सुनाई, बोले देखो एक समय दीपावली का समय आया, इतने में गोपियां सुंदर सुंदर मोतियों की माला बना रही थी गैया को पहनाने के लिए, खुद पहनने के लिए। एक दिन मैं भी सखाओं को साथ में गया, इतने में सखियों को राधा रानी से बोले, बोले भैया मेरे भी थोड़ा मुक्ता दे दो, हाँ मेरे पास में एक हिरण है, हिरण के लिए एक मुक्तक थोड़ा मुक्ता दे दो, गायों के सींग में बांधने के लिए मुक्ता दे दो। जो बोले इतने में गोपियों ने कहा, ग्वाला वाला का गैया को पीछे पीछे डोलता रहता है, मुक्ता तो राजा महाराज पहनते, मुक्ता लोग ले, जो टूटे फूटे हुए मुक्ता था ना, बोले ले ले ये मुक्ता को ले ले। कृष्ण ने कहा भैया मैंने गैया के लिए मैंने मुक्ता मांगा, हिरण के लिए मेरे को टूटे फूटे हुए मुक्ता दे रहे हैं। कृष्ण को बड़ा अपमान बोध हुआ, बोले ये गोपियों को मजा में चखाऊंगा। इतने में कृष्ण जाकर के मैया से बोले, मैया मैया मेरे को थोड़ा मुक्ता दोगे? बोले लाला क्या करोगे? बोले मैं पेड़ लगाऊंगा। मैया तो डांट लगाते, बोले पागल पेड़ कहीं मुक्ता कहीं पेड़ में होता है? भाग यहां से। कृष्ण जब देखा मैया ने डांट लगा दी, कृष्ण छुप करके जो बक्से में ना सिंदूक वेले होता था, सिंदूक से छुपा करके उन्होंने कृष्ण मुक्ता लिए, और उन्होंने यहीं पर आकर जमुना किनारा में उन्होंने खेती करके गोपियों को दिखा दिखा करके उन्होंने मुक्ता को बीज बोए। गोपियां तो खिली उड़ा रहे थे, पागल मुक्ता कहां समुद्र में होता है, ये मुक्ता कहां खेती कर रहा है? लेकिन कृष्ण उनको दिखा दिखा कर किए। इतने में कृष्ण उनको दिखा दिखा कर किया गया जाने, तो उसमें दूध डाले, पानी तो वैसे डालते हैं, लेकिन कृष्ण दूध डाले। जब दूध डाले सखी लोग तो खिली उड़ा रही थे, हाँ इतने में कृष्ण कौन है? बोले भगवान है। बोले भगवान किसको कहते हैं? बोले अकर्तुम कर्तुम अन्यथा कर्तुम जो सक्यते स ईश्वर, जो है को नहीं, नहीं को जो है कर सकते हो भगवान है। सचमुच से देखते देखते ना सुंदर वृक्ष हुआ, अद्भुत वृक्ष हुई, और इतने सुंदर वृक्ष हुई, और उसमें कृष्ण ने बाल लगा दिया, ये गोपियों चोरी नहीं कर लेनी चाहिए। उसमें जो फूल खिला, अद्भुत फूल खिली, वो फूल सुगंध चारी तरफ में, इसका महक चारा तरफ में महकने लग गए।
जब उसमें फल फले मुक्ता की अद्भुत उन्होंने कट आठ तरह का मुक्ता होता है, लेकिन उसने एक अलग तरह का मुक्ता के लिए एक वृक्ष में, अभी भी ये वृक्ष में ना मुक्ता के समय आए आप देखोगे ये पेड़ में मुक्ता उसको खाते भी है, मीठा मीठा लगता है, उसमें सफेद रंग का, लाल रंग का, नील रंग का, अभी भी टाइम पर ये वृक्ष में मुक्ता आती है। गोपियां तो देख देख करके बोले हे भगवान पेड़ में मुक्ता है, ये पेड़ में मुक्ता, आश्चर्यचकित हो गए, बोले हम भी वृक्ष लगाएंगे, हम भी क्या कम है, हाँ केवल तुम ही लगा। इन लोगों ने क्या किया, पतियों को बोले नहीं, अब पतियों को नहीं बोल करके चुपचाप ना घर में चोरी करके उन्होंने मुक्ताओं को लाए, मुक्ताओं को ला करके उन्होंने उनको दिखा दिखा कर उन्होंने खेती करके मुक्ता लगाया, बोले हम भी मुक्ता लगाएंगे, बोले तुमने दूध दिया था ना हम मक्खन देंगे, बोले हम मक्खन डालेंगे, हम मक्खन सिंचन करेंगे। इतने में सोचे जब पेड़ पतियों को तो बोले नहीं छुपा करके लाए, बोले जब मुक्ता होगा है हम फिर छुपा छुपा कर घर में रख लेंगे, लेकिन यहाँ तो भगवान ने की थी, हाँ भगवान तो सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन जब गोपियों ने कोई वृक्ष लगाए ना उसमें जानते हो कौन सा पेड़ आया, बबुल पेड़, ये जितने बबुल पेड़ है ना इसलिए ब्रज में तो चार तरफ बबुल बबुल कांटा वृक्ष आई। गोपियां बोले हे भगवान हमने तो पतियों को बिना बोले छुपा छुपा कर लाए थे, अगर अब पतियों को पता चलेगा ना डंडा एक नीचे नीचे सब पीठ भर पड़ेगा डंडा, अभी क्या हुआ ये तो सबके सब हो गया कांटा वृक्ष। यहाँ सिखा देते हैं अगर कृष्ण को छोड़ करके कोई भी काम करोगे ना क्या होगा, कांटा ही कांटा निकलेगा और कुछ नहीं निकलेगा, कांटा ही कांटा ही लगा, इसलिए कृष्ण को लेकर करोगे ना बस फलते फूलते रहोगे। भाई अभी क्या किया जाए, पतियों को तो पता नहीं, मुक्ता अभी क्या के शब्द खत्म हो गया, खेती में खत्म हो गई, बोले भैया अभी किसी तरह से सोना चांदी लेकर कृष्ण के पास में जाए और मुक्ता घर दे करके लाए, बोले जाएगा कौन, अभी हम तो उनको खिले उड़ाया अभी जाएगा कौन, अभी बड़ी शर्मिंदा में पड़ गई। इतने में जब सखियों के किसी की सखियों को जो भेजे फिर तो कृष्ण जो ताना मारे उनको, बोले हाँ जब हम एक मुक्ता मांगने के लिए गए थे टूटे फूटे मुक्ता दे रही थी, बोले देखो हमें भी कुछ देना पड़ेगा, मतलब बड़े रस्सी की बात कृष्ण ने की है, हम आलिंगन दोगे तो फिर हम तुम्हें मुक्ता फल देंगे, बैसे नहीं देंगे आलिंगन देना पड़ेगा। फिर तो उन्होंने ब्रज को कृष्ण, इसलिए कृष्ण जब ये कथा को उन्होंने कहा सुना रहे थे, सुना रहे थे द्वारका में सत्यभामा को सुना रहे थे कथा को, अद्भुत कथा है। इसलिए यहाँ पर जो कुंड देखा है इसका नाम किल्लोल कुंड है, जिस कुंड में कभी सखाओं के साथ में कभी सखियों के साथ में जल विहार करते थे, इसका नाम किल्लोल कुंड व किल्लोल कुंज, किल्लोल कुंड व किल्लोल कुंज है। कभी कभी यही पर सखा सखियों के साथ में बड़े सुंदर लीला करते थे, कभी कृष्ण चोर बनते थे कभी राधा रानी चोर बनते थे, जब कृष्ण कभी चोर बनते थे ना कभी राधा रानी कभी चोर बनती थी, जब राधा रानी चोर बनती थी कृष्ण जाकर कुंज में छुप जाते थे। लेकिन आप लोगों ने कभी लुको चोरी खेले हो बचपन में, कौन कौन खेले है लुको चोरी, कारा खेले चेने बच्चा समय, हाँ महाराज बड़ा हाथ लगे, हाँ इसलिए आप लोग, अब लोग बचपन में, अभी तो सब शहर हो गया ना, लेकिन पहले गांव होता था, ये शहर वासियों को पता नहीं, लोगों जो गांव में ना उनको पता है, अभी स्विमिंग पूल बन गया, अभी स्विमिंग पूल भी दुर्लभ हो गया, इसलिए बचपन में जो अपना गांव में खेले होंगे हाँ तालाब में खेले होंगे, इसमें क्या करता चोर बनती थी कभी कृष्ण कभी राधा रानी चोर बनी, अरे कौन आंख कौन बंद करता है, ऐसे आंख बंद करता ना बचपन में, आंख ऐसे बंद करते गोपियां, किसकी आंख, बोले राधा रानी की आंख बंद करती है, लेकिन जब आंख बंद करते ना ऐसे समझ रहे ना, ऐसे नहीं मतलब ये राधा रानी सब देख रही है कौन कहां पर छुप रहे, राधा रानी सब देख रही, लेकिन लग रहा है जैसे आंख बंद किया, बंद नहीं किए, बोले क्यों, का काम क्या है, बोले सखियों का काम है जय जय राधा कृष्ण जुगल मिलन आरती कर ललित आदि सखीगण, इनका उद्देश्य है राधा कृष्ण को कैसे जुगल का मिलन, राधा कृष्ण का मिलन कैसे हो, इनकी जीवन का यही उद्देश्य है, इनका मिलन ही इनका जीवन में आनंद है, हैं? ये डायरेक्ट कृष्ण को साथ में ये कोई भी विहार करना नहीं चाहते हैं, अगर कृष्ण कभी किसी मंजरी को देख लेना अकेली, बोले आजा मेरे साथ में मिलो, मंजरिया कृष्ण को डांट लगा देती है, बोले नहीं तेरे से हम नहीं मिलेंगे, हम तो राधा रानी की अनुगत्य में सेवा करेंगे, राधा रानी को अनुगत्य में हम सेवा करेंगे, इनका उद्देश्य मिलन कराना। अभी राधा रानी तो सब कुछ देख लिया, कृष्ण कहाँ गए, बस जब उनको
कुछ बोलते हैं ना, जोर से जब आवाज लगाते हैं छोड़ देते हैं। फिर कृष्ण, कृष्ण तो देख लिया राधा रानी किस कुंज में है, राधा रानी देख लिया कृष्ण किस कुंज में, बस राधा रानी गई सीधा कृष्ण को पकड़ लिया। जब पकड़ लिए अभी कृष्ण बन गए चोर, जब बन गए अभी कृष्ण को भी उन्होंने आंख बंद किया। जब आंख बंद की इतने में उन्होंने ऐसे बंद की, इतने में कृष्ण तो देख लिया राधा रानी कौन सा कुंज में, लेकिन देखा, लेकिन श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर वर्णना करते हैं ऐसे वृंदा देवी कुंज बनाती हैं, नील रंग का, पीले रंग के, लाल रंग के, इतने सुंदर, कई फूल के कुंज, कभी पत्ते के कुंज, इतने सुंदर सुंदर कुंज बनाते हैं। अगर राधा रानी अगर वो कुंज को अंदर में प्रवेश कर गई, अगर कृष्ण यहीं पर है ना, राधा रानी वहीं पर देख नहीं सकते, वो देख नहीं सकते। क्यों? कुंज का रंग इनके शरीर का रंग एक ही हो जाता है, वो देख नहीं पा रहे हैं, वहीं पर छुपे। इतने में कृष्ण पास में आ गए, अभी राधा रानी सखियों को साथ में, इतने में लेकिन सखियां देख रहे हैं कृष्ण सामने, लेकिन कृष्ण नहीं देख सकते। इतने में कृष्ण को देख करके सखियां, राधा रानी क्या की, उन्होंने धीरे धीरे चलना शुरू किया। पहले हर माताएं पैर में नुपुर पहनती थी, जीवन में कोई कौन कौन माता है जीवन में नुपुर पहने हो, कौन कौन नुपुर पहने हो, कारा कारा बियर पर कारा कारा नुपुर पड़े, नुपुर पड़े मारी थे। देखो पहले ना, पहले हर माताएं शादी को बाद में प्यार में जरूर नुपुर पहनती थी। बोले क्यों नुपुर पहनती थी, बोले कारण है, और हमारा देश में ना नुपुर पहनती थी हमारे देश में, और यहाँ से यहाँ तक तो चूड़िया पहनती है, एक दो संख्या ने यहाँ से यहाँ तक तो चूड़िया पहनती थी। बोले क्यों, कमर में करधनी पहनती थी पहले, ये पढ़ी थी। बोले क्यों, कारण है क्या, बोले कारण है पत्नी गले में मंगल सूत्र, जब ये पत्नियां चलती थी ना पैर में जो नुपुर होता था उसका छम छम आवाज होती थी, वो आवाज पति को कान में जो पड़ता था पति सुनकर बड़े खुश होता था। और हाथ में यहाँ से यहाँ से चूड़िया, जब दधि मंथन करती थी गोपियां, वो चूड़िया की झनझन झनझन आवाज होती थी, वो आवाज जब पति को कान में पड़ता था पति बड़ा खुश होता था, मेरी पत्नी घर में सेवा कर रही, घर की काम कर रही है। इसलिए राधा रानी गोपियां भी पहले यही नियम था, सिंदूर पहनना, शंखा पहनना, करधन पहनना, नुपुर पहनना। अब सब गोपियां नुपुर पहनी हुई, जब सखियां कृष्ण को देखा सामने आ गई ना, धीरे धीरे गोपियों ने वो कुंज छोड़ करके दूसरे कुंज में जब जा रही थी, वो चरण का जो नुपुर छम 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 आवाज हो रही थी, लेकिन कोई लोग नहीं दिख रहा है लेकिन आवाज हो रहा था। कृष्ण ने कहा भैया ये क्या कुंज चल रहा है, उनको लगता क्या कुंज चल रहा है, नहीं नुपुर की आवाज क्यों आ रहा है। कृष्ण समझ गए यहाँ पर सखियां आए, लेकिन कृष्ण देख नहीं सकते, लेकिन सब गोपियां तो चली गई लेकिन राधा रानी नहीं जा पाई। बोले क्यों नहीं जा पाई, कहते राधा रानी जो स्त्री जाति है वो चार तरह का स्त्री जाति बताया, कितने तरह का, कितने तरह का स्त्रियां होती हैं, कहते क्या क्या है। बोले एक है हस्तिनी, एक बा गजनी, एक है पद्मिनी, एक है संकिनी, एक है अश्विनी। अश्विनी अश्विनी मतलब कहते ये घोड़ा, देखना जो स्त्रियां हैं उनका जो चाल है वो चाल से पता चलता है स्त्री किस जाति की, लेकिन जो सुंदर जो सबसे चाल है ना कहते ये गजनी गजगविनी, इसलिए राधा रानी को गजगविनी बताया, गजगामिनी बताया। राधा रानी जब चलती थी उनकी चलना सबसे सुंदर चलना है, हाँ हाथी की चाल है। और कुछ कुछ स्त्रियों का शरीर से कमल फूल का खुशबू निकलती है, लेकिन कुछ कुछ शरीर से बदबू निकलती है, हाँ बदबू, लेकिन जिसकी शरीर से कमल फूल का खुशबू निकलती है वो स्त्री को सबसे। अब इसी जगत में देखना कोई स्त्री जब उस घर में शादी होकर के आती ना घर का सारे संपत्ति बढ़ती रहती है। अब देखना शादी को बाद में घर में इतने संपत्ति लक्ष्मी आने लगती है, लेकिन कभी कभी घर में देखना शादी को बाद में सारे संपत्ति खत्म हो जाती है। बोले कारण है क्यों, कहते स्त्रियों की गुण से ही घर में संपत्ति आती है, इसलिए स्त्रियों को क्या बताया लक्ष्मी, गृह लक्ष्मी। इसलिए राधा रानी कौन है, ये लक्ष्मी स्वरूपिणी श्री राधा रानी। इनकी जो चाल है वो हस्तिनी जैसे चाल है, सब सखियां तो चली गई लेकिन राधा रानी का जो चाल, हाथी देखा कैसे, हाथी कौन कौन देखे हो, करा हाथी देखे चाहे देखे ना हाथी की रकम चल देखे ना एरकम भावे ढुलते ढुलते, राधा रानी का जो चाल है हस्तिनी जैसे, मतलब ये चाल को सबसे सुंदर चाल बताया गया। इतने में कृष्ण समझ गए यहीं पर राधा रानी है, है समझ गए। इतने में कृष्ण जा करके ना इसे ढूंढ रहे थे और ढूंढते ढूंढते राधा रानी को पकड़ लिए, पकड़ लिए तो फिर राधा रानी चोर बनी। इसलिए यहाँ पर बोले यहाँ पर कृष्ण यहाँ पर इसी कुंज में, ये जो कुंड देख रहे हैं इसी कुंड में कृष्ण लीला करते थे, इसलिए
किल्लोड़ा कुंड वहां किल्लोड़ा कुंज बताया गया। इसलिए यहीं पर कभी कभी राधा रानी जाकर छुपने पर हैं, राधा रानी को क्या बताया, क्या सुगंधी, क्या महाराज क्या बोले, राधा रानी के शरीर से गंधा गंधा उन्मादिनी माधव, राधा रानी के शरीर से कमल फूल की खुशबू निकलती है। अभी राधा रानी किसी कुंज में जाकर छुपी, जब छुपी वहां पर खुशबू निकलती है कमल फूल की, इतने में भौंरा जाकर के ना झुंड के झुंड बैठ जाती, क्योंकि राधा रानी के शरीर से कमल फूल की खुशबू निकलती, भौंरा जाकर के झुंड का झुंड बैठ जाते। जारे पर कृष्ण का समझ में आ जाता है, भैया राधा रानी यहीं पर छुपी हुई है, राधा रानी यहीं पर फुचुजा पर पकड़ लेते हैं। कभी कभी राधा रानी जाकर कुंज में छुपती है, अभी कृष्ण चोर बने, अभी कृष्ण को ढूंढना है, लेकिन कृष्ण जब ढूंढ रहे राधा रानी मिल नहीं रहे, इतने में कृष्ण का जो सखा मधुमंगल कहते, बोले क्या ऊपर क्या देख रहे हो नीचे देख, क्या कह रहे ऊपर क्या देख रहे हो नीचे देख, बोले क्यों, बोले जब राधा रानी गई, राधा रानी के चरण में 19 चिन्ह है, कितना चुने है, कभी किस चरण में गई 21 बताया, गई 19 बताया, जब राधा रानी चलती है चरण की जो छाप पड़ी हुई है उसमें कृष्ण का दाहन चरण का चिन्ह राधा रानी की बाम चरण में, राधा जी की बाम का चरण चिन्ह कृष्ण का दाहन चरण में, इसलिए जब राधा रानी गई ये पृथ्वी के ऊपर में राधा रानी का चरण का छाप पड़ा हुआ है, इसलिए कहते ऊपर क्या देख रहे हो नीचे देख, क्योंकि जब नीचे देखोगे ना फिर से राधा रानी का जो चरण है वो सबके सब दिखाई पड़ेगा राधा रानी किधर गई। फिर ऐसे जाकर के उन्होंने क्या करते, राधा रानी को पकड़ते थे। इसलिए ये कुंड में बड़े सुंदर सुंदर राधा कृष्ण की अपूर्व अपूर्व ठाकुर जी यहाँ लीला करते थे। इसलिए हम जहाँ पर आए हैं लगता है तो धूल में बैठे, पता नहीं बाबा लोग कहाँ पर ले आए, कहाँ धूल में बैठा दिया, सारा शरीर यहाँ धूल लग रहा है। भैया यहाँ धूल साधारण नहीं, हिंदी बंगला में कहते ना, धूला नहे धूली नहे गोपी पद रेणु जय रेणु मेखेचलो नंद बेटार कानो। उद्धव यहाँ की एक धूल को वंदना करते हैं, ब्रह्मा शंकर जी यहाँ के एक धूल को पाने के लिए तरसते हैं। इसलिए हम लोग बड़े भाग्यवान हैं, गुरु वैष्णव के अनुगत्य में यहाँ पर आए, यहाँ पर बैठे। आपको तो पता लग गया क्या हो रहा है, ये बाबा उनको पीछे पीछे क्या क्या भटक रहे घूम रहे, नहीं इसका जब फल फूल खिलेगा ना, जब उसमें फल खिलेगा पता चलेगा भैया हम लोगों ने कहाँ पर गए थे, ब्रह्मा शंकर के लिए जो दुर्लभ स्थली में हम लोग गए थे। इसका जब फल खिलेगा ना, हाँ बच्चा जब पढ़ता है ना पिता माता डांट लगाते हैं क्या कर रहे हो पढ़ाई करो पेपर आ गया, उस समय बच्चे को बुरा लगता है, लेकिन जब PhD जब डिलीट पर इंजीनियर डॉक्टर बन जब पैसा कमाता है ना, फिर पता चलता है पिता माता हमें जो शासन कर रहे थे कितने इनके कल्याण है, इनके कितने उसमें मंगल निहित है। लगता है गुरु वैष्णव को पीछे पीछे चल रहे हैं, लेकिन हम लोग बड़े भाग्यवान हैं जो यहाँ पर आए और यहाँ पर बैठे प्रभु की लीला स्थलियों में। और आप लोग तो भारत के लोग हो देखो, लेकिन ये विदेशी लोगों को देखो, गोरे गोरे लोग को देखो, ये लोग क्यों छोड़ करके आए हमारे देश में, लोग क्या चाहते हैं, हम अमेरिका जाएंगे, कहाँ जाएंगे, अमेरिका जाएंगे, लंदन जाएंगे, पैसा कमाएंगे सुखी हो जाएंगे। अगर पैसा में सुखी होता ना, जो गोरी गोरी बैठे हैं सब गोरे गोरे गोरी गोरी बैठे ना, हैं कभी इन लोगों ने मिट्टी में प्यार नहीं रखे, फिर ये लोग विदेश छोड़कर यहाँ पर घूमते नहीं, गले में कंठी तिलक नहीं पहने, हम सोचते हैं शायद पैसा मिलने पर ना ज्यादा खुश हो जाएंगे। इसलिए भक्ति वेदांत स्वामी महाराज जब अमेरिका गए, उनका पहला लेक्चर था, हमने सुना था ये अमेरिका सबसे ज्यादा समृद्धशाली सबसे ज्यादा पैसा वाले हैं, लेकिन अब जो पेपर पढ़ता है सबसे ज्यादा सुइसाइड करके मरने वाले अमेरिका के लोग, और गरीबी नहीं अमीर, गरीबी नहीं अमीर, सुइसाइड कब करता है जब जीवन में होपलेस हो जाता है। लेकिन जब उन्होंने देखो वृंदावन में आकर गली गली में ढूंढ रहे हैं, गले में कंठी तिलक लगा कर क्या कर रहे हैं, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 नितय गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। महाराज इंग्लिश में बोलो, चलो बाहर बजेगा जी, हरे कृष्णा, अभी प्रसाद का समय हो गया है, हरे कृष्णा, अभी सबके सब कीर्तन करते करते सबाई कीर्तन करते करते मंदिर चलो सबाई कीर्तन। एक बाबा चश्मा हरी गए थे, यदि क्यों पिए था के ताल दया कर दिए देवे, मना कर रहे।
नूपुर को क्या बोलते हैं इधर में जो पंजन पंजन बोलते हैं उसको पैर में जो पैर में जो पूरा पंजन उसको क्या पायल बोलते हैं। हाँ पायल पायल। वैसे मेरा नाम पायल है स्कूल में। तो नूपुर कर दिया पायल का वही नाम को चेंज कर वही नूपुर कर दिया। কৃষ্ণ কৃষ্ণ।